अस्सलाम वालेकुम। आपका अपने चाचू हाफिज़। आप हम द फूड पंजाबी की तरफ से हम आपको खुश आमदीद कहते हैं जी। आज हमने चिकन बनाना है। कश्मीरी चिकन किस तरह बनाया जाता है, किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है, मैं आपको साथ साथ बताता जाता हूँ। हमने 1 किलो चिकन लिया है। इसके हमने छोटे छोटे पीस कराए हैं। इसको हमने बहुत अच्छी तरह इसके अंदर हमने सिरका डाला। सिरका डालने के बाद इसको धुलाई किया। अब हम इसके अंदर 1 पाव दही लिए। आप इसको अच्छी तरह दही के साथ इसको मिक्स कर लें। इसमें हम डालने लगे हैं, लहसुन नहीं डाला, हमने डालना सिर्फ इसके अंदर अदरक। ये 1 चम्मच है। इसको भी हमने मिक्स कर लिया। इसको अच्छी तरह आपने दही कोई इसके अंदर खट्टी नहीं होनी चाहिए। इसको बराबर इसको आप चम्मच के साथ इसको मिक्स करें। अब हम डालने लगे हैं इसके अंदर ये हल्दी का पाउडर। हल्दी ज़्यादा नहीं डाली, इसलिए हमने बाद में हांडी में भी डालनी है। इसको हम डालने लगे हैं थोड़ा सा। ये था धनिया का पाउडर। अब हमने डालना है जनाब थोड़ी, बिल्कुल थोड़ी, ज़्यादा ना डाला करें। ज़्यादा डालने से ये हांडी कड़वी हो जाती है। इसके बाद हम डालेंगे सुरख मिर्च। इसको अच्छी तरह हमने मिक्स करना है इसके अंदर। इसको कम से कम 1 घंटा हमने छोड़ना है। इसके अंदर हमने लेमन का रस भी डाला है पहले, नमक डाला है थोड़ा। नमक बिल्कुल थोड़ा डालें, इसलिए ये पानी फिर छोड़ता है। प्रॉपर आप ग्लव्स पहने। हम इसको छोड़ते हैं आधे घंटे के लिए। घंटा नहीं, घंटा टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा। हमने आधा घंटे के लिए आपको इसको छोड़ दिया। हमने 1 चम्मच का तेल डाला है। 1 चम्मच थोड़ा ज़्यादा, इसलिए हमारा 1 किलो है, इसलिए हमने इसमें थोड़ा ज़्यादा डाल रहे हैं। हमने 2 प्याज लिए हैं दरमियाने टाइप के। हमने इसको अच्छी तरह बारीक करके काटा है। हमें वो ये भी इसके अंदर डाल रहे हैं। इसके ऊपर आप मेहनत करें। कोई भी चीज़ आप मेहनत करेंगे तो वो अच्छी चीज़ बनती है। आप इसके ऊपर मेहनत करें। प्याज हम ब्राउन करेंगे। जब प्याज ब्राउन होंगे ना, उसके बाद फिर हम जो मसाले हमारे रहते हैं हम वो डालेंगे। जी आप देख सकते हैं हमारे प्याज हाफ ब्राउन हो गए हैं। इसके अंदर हम डालेंगे 1 चम्मच अदरक का पेस्ट और 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट हमने डाला है। इसलिए हाफ ब्राउन किए हैं। ये साथ साथ ये पक जाएंगे, लहसुन भी अदरक भी। इसको साथ साथ पकाएंगे, फिर प्याज फुल ब्राउन हो जाएंगे। समझो लहसुन भी पक गया था और प्याज भी हमारे पक गया। उसके बाद फिर हम टमाटर डालेंगे। आप देखें माशाल्लाह इसका कलर देखें, खुशबू इतनी प्यारी खुशबू आ रही है। आप भी घर में ट्राई करें, बनाया करें, बच्चों को खिलाएं, खुद खाएं। जो मेहमान आते हैं आप उनको बना कर दें। और ये बहुत प्यारी डिश है। ये आप देखें जी हमारे प्याज ब्राउन हो गए हैं। उसके साथ लहसुन अदरक की
ब्राउन होगी। इसके बाद हम डालेंगे टमाटर। टमाटर को हमने ग्राइंडर कर लिया है, इसको हमने साबुत नहीं डाला है। ग्राइंडर के 2 टमाटर हमने लिए, उसका ये पेस्ट बनाया हम लोगों ने। इसको हम अच्छी तरह इसका पानी जो है वो सुखाएंगे। सुखाने के बाद फिर हम मसाले डालेंगे इसमें। इसके ऊपर 1-2 मिनट लगेंगे। जब इसका पानी खुश्क हो जाएगा उसके बाद हम मसाला डालेंगे, जो मिर्च है जो वो डालनी है। उसके बाद फिर हम चिकन डालेंगे। हमारा जो टमाटर हमने पेस्ट डाला है उसके बिल्कुल पानी खुश्क हो गया। आप देख सकते हैं तेल इसके ऊपर आ गया। देख, अब इसमें हम डालेंगे, सबसे पहले डालेंगे हल्दी। हल्दी हमने चिकन में भी डाली है, इसमें भी हम हल्की सी डालेंगे। इसके बाद हम डालेंगे धनिया का पाउडर, ये पीसा हुआ है, इसका हम 1 चम्मच डाल लेते हैं। हमने जो सब्ज़ मिर्च डाली है हमने भी इसके टमाटर के अंदर के साथ ही ग्राइंडर किया। अब हम डालते हैं ये लाल मिर्च। कश्मीरी जो लोग होते हैं वो बहुत कम लाल मिर्च खाते हैं, वो दूसरी मिर्च रंग वाली डालते हैं, लेकिन रंग वाली मिर्च हम नहीं डालेंगे। रंग वाली मिर्च बहुत नुकसानदेह है, कभी भी रंग वाली मिर्च ना डालें। कोशिश करें आपने खुद घर में मिर्च लेके उसको खुद पिसाई करें, साफ़ करके। वो जो घर में लेते हैं उसको, जो बाहर से आती है उसके अंदर पता नहीं क्या क्या मिक्स होता है। हम किसी के ऊपर ये कोई कंप्लेन नहीं है, लेकिन कोशिश करें आप अपने घर में मिर्च लेके उसको पिसाया करें। आप देखें माशाल्लाह इसका आप रंग देखें, कलर देखें, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। थोड़ी ये 1-2 मिनट के लिए हम पकाएंगे, उसके बाद हम चिकन डालेंगे, वो भी हम आपको साथ दिखाएंगे। हमारी बिल्कुल इसकी जो है कच्चापन वो ख़त्म हो गया। हम इसमें अब चिकन डालते हैं। इसमें चिकन हम डालेंगे और साथ इसके पानी नहीं देना हमने, इसलिए हमने इसके अंदर दही डालनी है, उसका अपना ही पानी बहुत है। इसको हम मिक्स करेंगे। हम इसकी सही खूब बुनाई करेंगे। अब हम इसको 2 मिनट के लिए हम ढक्कन देंगे। जी हम आपको दिखाते हैं, माशाल्लाह देखो जी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है जी। आप देखें इसके ऊपर है, हमने इसके अंदर नमक डालते हैं, आधा चम्मच हम नमक डालते हैं। अगर थोड़ा हुआ तो हम फिर डालेंगे। आप देखें इसके अंदर जो पहले वाला पानी है वो खुश्क हो रहा है। देंगे जो पानी था ना, देखो माशाल्लाह कोई नीचे लगा हुआ नहीं है। अब भी इसके ऊपर 5 मिनट और लगेंगे, ये तैयार होगी हांडी हमारी। देखिए माशाल्लाह, अब इसका कलर देखें, अच्छी की तरह नरम होगा इंशाल्लाह। इसी को कश्मीरी डिश कहते हैं। मिर्च कम खाते हैं वो, नमक भी कम खाते हैं, टमाटर वो खाते हैं, इसलिए हमने थोड़ा टमाटर ज़्यादा डाले हैं माशाल्लाह। देखो, और हमने छोटे छोटे पीस कराए हैं। जी आप देखें माशाल्लाह, ये पूरा जितना भी आपको ये तेल नज़र आ रहा है ना,
ये देखें माशाल्लाह, अब ये पूरी बनाई होगी हमारी, बस अब ये हमारी हांडी होगी है तैयार। जनाब आप देखें, इसका कलर देखें माशाल्लाह, आपको कोई कहीं प्याज आपको नज़र नहीं आ रहा है, सारे प्याज गल गए हैं। इसको कहते हैं जनाब कश्मीरी चिकन। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है आपके सामने। हम डालते हैं इसके अंदर ये गरम मसाला, इंशाल्लाह आप देखेंगे। हम डालते हैं और इसके ऊपर धनिया, जी अब हम अपने बच्चों को देने लगे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह आप देखें, देखें इसके लुक माशाल्लाह।